अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त गुलाम जिलानी। दोस्तों, आज स्पेसिफिक किसी बर्ड्स पे वीडियो नहीं बनाऊंगा। आज मैं आपको बताऊंगा कि शेड में आने के बाद जब बर्ड्स को दाना पानी डाल दें तो बर्ड्स किस कंडीशन में होते हैं और आपको देख के कैसे फील होता है कि बर्ड्स बिल्कुल फ्रेश है। अब मैं सबसे पहले आपको केज नंबर 1 में जो बजीज पैरट लगा हुआ है उसका पेयर का आपको शो करा देता हूँ। ये चेक करें, मैं दूर से वीडियो बना रहा हूँ ताकि बर्ड्स अपना मोमेंटम जारी रखे। ये बर्ड्स चेक करें, प्रॉपर चार्मिंग कर रहा है। एक स्टिक से दूसरी स्टिक पे, दूसरी स्टिक से पहली स्टिक पे आ रहा है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल फिट एंड फाइन है और ये इस यहाँ पे प्रॉपर सेट हो चुका है और अच्छी तरीके से ब्रीड कर रहा है। तो ये बर्ड्स की खुशी का साइन होता है। यह बॉक्स में चला गया फीमेल के पास। अब इसके बाद मैं दूसरे नंबर पे आपको पेयर दिखा देता हूँ। ये देखें, ये ग्रीन मेल बैठा हुआ है जो फर्स्ट नंबर पे, ये मेल है और उस साइड पे उसका बच्चा बैठा हुआ है। अब ये मेल प्रॉपर जहाँ पे आके चार्मिंग विस्लिंग शुरू की हुई है इसने। बॉक्स में इसकी फीमेल है, उस वजह से ये प्रॉपर विस्लिंग कर रहा है। तो इस चीज़ से भी आपको अंदाज़ा हो जाता है कि मेल कितना यहाँ पे सेट है। और इस साइड पे दोस्तों एक बच्चा और एक बड़ा मेल है, ये लगा हुआ है। यहाँ पे ये नीचे डव है, ये देखें, ये भी प्रॉपर कभी नीचे आ रही हैं कभी ऊपर जा रही हैं। तो ये चेक करें, ये केज में इजीली घूम रही हैं। इसका मतलब है ये यहाँ पे सेट हो चुकी हैं, खुश हैं और यहाँ पे ये बीमार नहीं है। तो ये इस तरीके से जजमेंट होती है ये डव की। मैं आपको प्रोग्रेस बता रहा हूँ। तो इसके बाद दोस्तों ये चेक करें, ये डव आ गई हैं, डव और पिजन का जो पेयर लगाया हुआ। तो ये चेक करें, ये डव खा रही है और ये इसका मेल है। यहाँ पे ये पिजन का पेयर है। दोनों जो नीले पिजन है ये बैठे हुए हैं। ये आपको एक के पीछे दूसरा बैठा हुआ है तो वो समझ ही नहीं आती। ये फर्स्ट पे फीमेल है और बैक पे मेल बैठा हुआ है। और इसी तरह ये पिजन और डव का पेयर है। ये देखिए, एक डव का जो मेल है वो दाना खा रहा है और फीमेल पिजन जो है ऊपर बैठी हुई है। ये यहाँ की प्रोग्रेस होगी दोस्तों। उसके बाद मैं आपको लवबर्ड की बता देता हूँ। ये चेक करें, लवबर्ड दोस्तों इंसानों से थोड़ा सा डरते हैं, तो इस वजह से ये जो ही केज के पास आओ तो ये दूर दूर भाग जाते हैं। ये देखें, बिल्कुल लास्ट कॉर्नर वाली साइड पे ये बैठ जाएंगे जाके। ये लवबर्ड के पेयर हैं, ये मैं आपको दूर से दिखा रहा हूँ। यहाँ पे एग्जीबिशन पैरट्स की जो फीमेल है वो बॉक्स के अंदर है दोस्तों, और ये मेल जो है इसका बाहर उसके बैठा हुआ है। और यहाँ पे एक एग्जीबिशन का मेल ये बैठा हुआ है और इसके साथ एक बेबी पैरट है, बजीज पैरट का, छोटे साइज में। वो नॉर्मल साइज़ है और ये एग्जीबिशन साइज़ है। और उसके बाद दोस्तों डिटेल आ जाती है एग्जीबिशन फिंच की। ये चेक करें दोस्तों, ये मैं अभी दाना पानी डाल के गया था, तो इन्होंने प्रॉपर, ये सर्दी हो या गर्मी हो, ये प्रॉपर नहाते हैं। ये देखें, पानी सारा नीचे गिरा हुआ है, ये इन्होंने नहा के ये किया। और दोस्तों ये भी बता देता हूँ कि ये देखें, ये जो एग्जीबिशन का फीमेल है ये दाना खा रही है। तो ये देखें, ये लड़ाई की वजह से बिल्कुल गंजी हुई है। ये जब मैंने यहाँ पे केज में छोड़ी थी तो इसका एक पर भी प्लक नहीं हुआ था, प्रॉपर इसका पेड़ सेट था। तो ये लड़ लड़ के इसने अपना नाक सुझाया हुआ है एक साइड से और वो बैठी हुई है। अब पीछे चली गई है। ये फीमेल भी सारी प्लक हुई है, ये आपके सामने जो पर मार रही है। ये भी वो इधर चली गई। ये देखें, ये भी स्टिक के ऊपर बैठी है, ये भी प्लक हुई है सारी। उसके बाद वो फीमेल है, ये आई है, ये फीमेल भी प्लक हुई है दोस्तों। फीमेल है सारी दोस्तों, ये भी प्लक हुई है। यहाँ पे यही होता है दोस्तों कि फीमेलें सारी प्लक हो जाती हैं कॉलोनी में। मेल जो है वो प्लक नहीं होते, वो मेल सेट हो जाते हैं, सेट रहते हैं। मगर फीमेलें आपस में लड़ लड़ के प्लक कर देती हैं अपने आप को। सारी प्लकिंग की होती है एक दूसरे के साथ उन्होंने। तो
मेल चेक करें, जितने भी मेल हैं उनकी प्रॉपर सारा सेटिंग हुई होगी, उनके फाइज़र कंप्लीट होंगे, वो कोई प्लक नहीं हुआ होगा। और फीमेलें जितनी भी हैं वो आपस में प्लक हुई होंगी। तो ये कॉलोनी में होता है। और दोस्तों नीचे मेरा आ जाता है पाइनएप्पल कनौर। पाइनएप्पल कनौर दोस्तों ये चेक करें, ये अकेला ही स्टेज में रह गया है। सबसे पहले हमारे पास 4 सन कनौर थे, 1 लोरी था और 2 पाइनएप्पल कनौर थे। तो करते करते सन कनौर गुम हुए। सन कनौर के बाद 1 सन कनौर, 1 लोरी और 1 पाइनएप्पल कनौर रह गया। जब हमने इनका नाम चिंटू, मिंटू और चिंटू रखा था। चिंटू भी गुम हो गया, मिंटू भी गुम हो गया और चिंटू भी गुम हो गया और ये सब मिंटू रह गया। ये मिंटू है, चिंटू भी गुम हो गया, वो सन कनौर था। चिंटू जो था वो लोरी था। तो ये सारे गुम हो गए। अब हमारे पास सिर्फ पाइनएप्पल कनौर रह गया। पाइनएप्पल कनौर और बड़े बर्ड्स में हमारे पास ये मीना रह गया। ये मीना हमारी हैंड टेम है, तो इसको सेपरेट इसलिए हैंड टेम वाला केज दिया हुआ है। ये चेक करें, ये अब मैं जूँ ही आया हूँ तो ये नीचे उतर आएगी ताकि मुझे खोलें, बाहर निकालें। तो ये देखें, ये बिल्कुल बाइट नहीं करती दोस्तों। इसका दोस्तों मज़े की लुक है। ये चेक करें, मैं आपको दिखा रहा हूँ। दोस्तों ये इसी तरह यहाँ पे जब तक मैं रहूँगा तो ये इसी तरह मस्तियाँ करती रहेगी। तो इसके एक अपना एक मज़ा है दोस्तों। ये इसी तरह से आरती करती रहेगी। दोस्तों इसने अपनी टेल फैदर सारे कंप्लीट कर दिए, पूरे नए बार निकाले हैं गिलासों में। और माशाल्लाह से आपकी बहुत ज़्यादा खूबसूरत होगी और काफ़ी लॉन्ग फेल होगी अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब इंशाल्लाह मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, दुआ में याद रखिएगा।